दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन ख़रीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में। और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज़ आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फिर हम बताते हैं कि आप किस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को इनक्रीज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप जैसे नया फ़ोन खरीदा था तो उस समय आपका फ़ोन का आवाज़ काफ़ी ज़्यादा इनक्रीज था, काफ़ी अच्छा बज रहा था। मगर धीरे धीरे जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होते गया, वैसे वैसे आपका फ़ोन का आवाज़ जो है ना स्लो हो गया। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपके फ़ोन के स्पीकर के अंदर डस्ट या कचरा घुस जाता है, आपको एक सुई या अल्पिन ले लेना है, उसी से इसको साफ कर लेना है स्पीकर। ठीक है, यहाँ पे ये पहला सेटिंग हो गया। अब यहाँ पे हम 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग बताएंगे। आप अपने फ़ोन के सेटिंग की मदद से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को इनक्रीज कर सकते हैं। तो आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे आप फ़ोन के सेटिंग को ओपन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिला है साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ मीडिया वॉल्यूम का सेटिंग है, इसको आप जितना चाहेंगे उतना पकड़ के बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। यहाँ पे ये 2 नंबर का सेटिंग हो गया। अभी थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है वॉल्यूम बटन का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपके फ़ोन के अंदर ये रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो आपको मीडिया वॉल्यूम पे कर देना है। ये 3 नंबर का हो गया सेटिंग हो गया। उसके बाद हम 4 नंबर का सेटिंग बताने वाले, ध्यान से देखिएगा। आपको यहाँ से बैक जाना है, उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे एक सेटिंग है एडिशनल सेटिंग के नाम से, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है एक्सेसिबिलिटी के नाम से, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक मीडिया वॉल्यूम का सेटिंग है। ये सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर बंद होता है, इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। जैसे ऑन कर देंगे दोस्तों तो आपके फ़ोन का आवाज़ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन के अंदर ये चारों सेटिंग को इनेबल कर लेते हैं ना, तो आपका फ़ोन का आवाज़ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज, बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो दोस्तों, वीडियो में हम इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलता है एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।